Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back, dear medicos. In today's lecture, we are going to discuss another important topic from the back, that is triangle of auscultation. So triangle of auscultation की क्लिनिकल इंपॉर्टेंस हम अपने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके कि पुराने वक्तों में जब एक्सरेज वगैरह और जो हमारे पास अल्ट्रासोनोग्राफीज थी उनकी टेक्निक्स अवेलेबल नहीं होती थी, तो हम रेस्पिरेटरी साउंड या फिर एसोफिजियल जो ट्यूमर होता है उसकी साउंड्स को डिटेक्ट करने के लिए हम बैक साइड पे एक ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन होता था, उसके ऊपर स्टेथोस्कोप की मदद से हम इन रेस्पिरेटरी साउंड्स और इन एसोफिजियल ट्यूमर की साउंड्स को डिटेक्ट किया करते थे। लेकिन चूँकि आज के दौर में हमारे पास मल्टीपल और डिजिटल टेक्निक्स आ चुकी हैं, रेडियोलॉजिकल टेक्निक्स आ चुकी हैं, तो ये प्रैक्टिस अभी मौजूद नहीं। लेकिन चूंकि एनाटमी के अंदर ये ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और वक्ती तौर पे भी अभी भी बहुत सी जगहों पे बहुत से टेरिटोरियल एरियाज़ में इस टेक्निक को यूज़ किया जाता है, स्पेशली फॉर द डिटेक्शन ऑफ द रेस्पिरेटरी साउंड्स। इवन अभी भी फिजियोलॉजी के अंदर जब आप प्रैक्टिकल्स करेंगे तो आप रेस्पिरेटरी साउंड की ऑस्कल्टेशन के लिए इसी ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन को यूज़ करते हैं और स्टेथोस्कोप की मदद से रेस्पिरेटरी साउंड्स को डिटेक्ट करते हैं। सो व्हाट इज़ द ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन? मेनली इसमें आपने एनाटमिकल टर्मिनोलॉजीज़ में इसकी बाउंड्रीज बताना होती हैं कि आपका ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन किस जगह मौजूद है और इसकी मीडियल, लैटरल, सुपीरियर, इन्फीरियर बाउंड्रीज पे क्या कुछ पड़ा होता है। अब हम ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन को देखते हैं तो ये डायग्राम क्लियरली आपको ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन का जो है एक ओवरव्यू सा दे रही है। सो लेट मी फर्स्ट ड्रॉ द ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। ये जिस डायग्राम को मैं फिल वर्क जो है वो आपके सामने बाउंड कर रहा हूँ, दस वन एज द ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। आप खुद इसे ऑब्जर्व कर सकते हैं, ये हमारे पास जो है वो एक ट्रायंगुलर सा एरिया है जिसे हम ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन कहते हैं। इस ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन की बाउंड्रीज देखें। एज यू नो दैट दस वन इज द मिड लाइन, तो मिड लाइन के करीब जो बाउंड्री होती है उसे हम मीडियल बाउंड्री कहते हैं। तो इसकी मीडियल बाउंड्री ये मसल जो कि ट्रेपीजियस है वो बना रहा है। फिर लैटरल साइड पे बाउंड्री देखें तो ये आप देख सकते हैं, ये स्कैपुला है और स्कैपुला के दो बॉर्डर्स होते हैं जो कि इस डायग्राम में आप देख रहे हैं, वरना इसके टोटल तीन बॉर्डर्स होते हैं। वन एज द मीडियल बॉर्डर जो कि ये रहा, चूंकि ये मिड लाइन के करीब है। सेकंड वन इज़ द लैटरल बॉर्डर जो कि मिड लाइन से दूर है, एंड वन इज़ द सुपीरियर बॉर्डर जो कि इस डायग्राम में विजिबल नहीं है। द बॉर्डर विच वी आर कंसर्न एज द मीडियल बॉर्डर, चूंकि ये मिड लाइन के करीब है इस वजह से स्कैपुला का ये बॉर्डर मीडियल बॉर्डर कहलाएगा। लेकिन इस ट्राइंगल का ये लैटरल बॉर्डर बना रहा है। देखें, ट्राइंगल के मीडियली ये बॉर्डर पड़ा है और लैटरली ये बॉर्डर पड़ा है। इस ट्राइंगल का जो मीडियल बाउंड्री है वो कौन बना रहा है? ट्रेपीजियस। और लैटरल बाउंड्री जो है ये स्कैपुला का मीडियल बॉर्डर बना रहा है। इस चीज़ के अंदर आपने कंफ्यूज नहीं होना कि आपने जितनी भी टर्मिनोलॉजीज पढ़ते हैं एनाटमी में वो आपके पास जो है वो विद रेफरेंस टू सम पॉइंट होती हैं। चूंकि ये हमारे पास जो है वो मिड लाइन थी जो कि वर्टिब्रल कॉलम बना रही है, तो वर्टिब्रल कॉलम के जो बिल्कुल करीब इसका बॉर्डर होगा, बाउंड्री होगी, वो इसकी मीडियल बाउंड्री होगी और जैसे दूर होगी वो इसकी लैटरल बाउंड्री होगी। अब ट्रेपीजियस मसल की जो लैटरल बॉर्डर है, देखें ट्रेपीजियस का मीडियल बॉर्डर तो ये हो जाएगा, लेकिन इसका जो लैटरल बॉर्डर है वो ये है। ट्रेपीजियस का लैटरल बॉर्डर ट्राइंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन का मीडियल बाउंड्री बना रही है, ठीक है। और इसी तरह जो हमारे पास ये स्कैपुला का मीडियल बॉर्डर है ये आपके ट्राइंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन की लैटरल बाउंड्री बना रही है, क्योंकि विद रिस्पेक्ट टू 10 लाइन हम इस बातों को डिस्कस कर रहे हैं। और दूसरी तीसरी जो हमारे पास बाउंड्री है वो इसकी इन्फीरियर बाउंड्री आ जाती है और इन्फीरियरली हमारे पास ये लैटिसिमस डोर्साई पड़ा होता है। ओवरऑल ट्राइंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन के बारे में आपने एक बात ये याद रखनी है कि इसकी जो मीडियल बाउंड्री है वो कौन बनाता है? ट्रेपीजियस मसल। इसकी लैटरल बाउंड्री कौन बनाता है? मीडियल बॉर्डर ऑफ द स्कैपुला। और जो इसकी इन्फीरियर बाउंड्री है वो हमारे पास लैटिसिमस डोर्साई बनाता है। और ये हमारे पास एक ट्रायंगुलर सी स्पेस है बैक के ऊपर, और इसकी क्लिनिकल इंपॉर्टेंस ये है कि हम इसे रेस्पिरेटरी साउंड और एसोफिजियल जो ट्यूमर होता है उसकी साउंड्स को डिटेक्ट करने के लिए इस्तेमाल करते थे उन वक्तों में जब हमारे पास एक्सरेज और अल्ट्रासाउंड्स की जो फैसिलिटीज़ थी वो अवेलेबल नहीं होती थी। और मौजूदा वक्त में भी कई इलाकों में इसे रेस्पिरेटरी साउंड्स को डिटेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब हम देखते हैं कि हमारे पास जो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन है इसकी बाउंड्रीज क्या हैं और इसी के साथ साथ इसकी जो हमारे पास आ जाती हैं क्लिनिकल इंपॉर्टेंस क्या है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक जो है वो होगा ट्रायंगल ऑफ लंबर पैट्रिट। This one is the triangle of lumbar patrit.
लंबर पैट्रिट का जो ट्रायंगल है ये हमारे पास जो है वो इंफीरियरली पड़ा होता है ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन के। यहाँ हमने देखें ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन को डिस्कस किया था। अब बैक के ऊपर इंफीरियरली हमारे पास ये पड़ा होता है लंबर ट्रायंगल ऑफ पैट्रिट। अब लंबर ट्रायंगल ऑफ पैट्रिट की भी क्लिनिकल इंपॉर्टेंस हम अपने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं कि जो लंबर हर्निया होता है वो इसी रीजन के अंदर होता है, और हर्निया क्या होता है ये भी मैं बता चुका कि प्रोट्रूजन ऑफ एनी पार्ट ऑफ योर बॉडी फ्रॉम इट्स नॉर्मल पोजीशन इज कॉल्ड एज द हर्निया। अब जो हमारे पास ट्रायंगल ऑफ लंबर पैट्रिट है इसमें भी बेसिकली हमने इसकी बाउंड्रीज को ही चेक करना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी शो दैट वेयर एज द ट्रायंगल ऑफ लंबर पैट्रिट। ये जो मैं डायग्राम में आपको मैंने दिखाया हाईलाइट करके, ये जो एक ट्रायंगल सा रीजन बन रहा है इसे हम कहते हैं ट्रायंगल ऑफ लंबर पैट्रिट, क्योंकि ये लंबर रीजन में पाया जाता है इस वजह से इसे हम ट्रायंगल ऑफ लंबर पैट्रिट कहते हैं। और इसकी बाउंड्रीज को हमने देखना है। अब ये देखें, ये रही हमारे पास मिड लाइन, और मिड लाइन के करीब जो ये मसल है, आपने प्रीवियस वीडियो में मैंने दिखाया था कि ये जो मसल होता है ये लैटिसिमस डॉर्साई होता है। ये आप ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन की ये इंफीरियर बाउंड्री बना रहा था, लेकिन यहाँ चूंकि ये मीडियल साइड पे पड़ा है तो ये ट्रायंगल ऑफ लंबर पैट्रिट की मीडियल बाउंड्री बना रहा है। सो मीडियल बाउंड्री कौन बना रहा है लंबर ट्रायंगल ऑफ पैट्रिट की? लैटिसिमस डॉर्साई मसल। और इसकी ये जो बाउंड्री है जिसे हम लैटरल बाउंड्री कहेंगे क्योंकि ये मिड लाइन से दूर है। अब इसकी जो लैटरल बाउंड्री है वो हमारे पास बना रहा होता है एक्सटर्नल ओब्लिक मसल ऑफ द एब्डोमेन। जब आप एब्डोमेन एंड पैल्विस पढ़ेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि एक्सटर्नल ओब्लिक और इंटरनल ओब्लिक ये दो मसल्स होते हैं। इनमें से जो एक्सटर्नल ओब्लिक मसल होता है ये देखें ये फ्रंट से आ रहा है और यहाँ आके ये इंसर्ट हो रहा है, यानी एब्डोमेन जो कि आपका फ्रंट साइड में इंटीरियर साइड में ट्रंक के निचला पार्ट होता है थॉरेक्स के नीचे, उसे हम एब्डोमेन कहते हैं। और एब्डोमेन का ये मसल होता है जो कि आपकी बैक साइड पे आके इंसर्ट हो रहा होता है जिसे हम एक्सटर्नल ओब्लिक मसल कहते हैं। और ये एक्सटर्नल ओब्लिक मसल आपके लंबर ट्रायंगल ऑफ पैट्रिट की लैटरल बाउंड्री बनाता है। सो मीडियल बाउंड्री कौन बनाता था? लैटिसिमस डॉर्साई मसल। और इसकी लैटरल बाउंड्री कौन बना रहा है? एक्सटर्नल ओब्लिक मसल। अब तीसरे नंबर पे आ जाते हैं इसकी इंफीरियर बाउंड्री। सो इंफीरियर बाउंड्री इसकी कौन बनाता है? आप खुद ऑब्जर्व कर सकते हैं कि ये हिप जॉइंट हिप बोन है, और ये हिप बोन का जो सुपीरियर पार्ट है वो आ रहा है। और हिप बोन जब आप पढ़ेंगे तो मैंने पहले भी डिस्कस किया अपने प्रीवियस वीडियोस के अंदर कि हिप बोन के जो है वो तीन बेसिक पार्ट्स होते हैं। वन इज द इलियम, सेकंड वन इज द इस्चियम एंड द थर्ड वन इज द प्यूबिस। सो इलियम, इस्चियम और प्यूबिस ये तीनों पार्ट जो है वो आपके किसके हैं? हिप बोन के। अब इलियम के जो सुपीरियरली एक सी शेप रीजन होता है जो कि आपको इधर नजर आ रहा है, जब आप हिप बोन पढ़ेंगे तो आप इसको समझेंगे कि इसे हम कहते हैं इलियक क्रेस्ट, क्योंकि एक क्रेस्ट लाइक सी शेप रीजन होता है जो कि इसकी सुपीरियरली पड़ा होता है। सो इलियक क्रेस्ट जो कि हिप बोन का सुपीरियर पार्ट है वो क्या बना रहा है? आपके लंबर ट्रायंगल ऑफ पैट्रिट की इंफीरियर बाउंड्री। सो एक दफ़ा हम दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं कि हमारे पास जो इसकी मीडियल बाउंड्री है वो कौन बनाता था? ये लैटिसिमस डॉर्साई मसल। इसकी जो लैटरल बाउंड्री था वो कौन बनाता था? एक्सटर्नल ओब्लिक मसल जो कि एब्डोमेन का मसल था। और जो इसकी इंफीरियर बाउंड्री है वो कौन बना रहा है? वो हमारे पास बना रहा है इलियक क्रेस्ट जो कि सुपीरियर पार्ट होता है आपकी इलियम बोन का या फिर ओवरऑल हिप बोन का। So that was all about the two important things. One was the triangle of auscultation and second one was the lumbar triangle of Pettit. और ये दोनों triangles बहुत important हैं clinically भी और even SQ form में ये बहुत दफ़ा पूछे जाते हैं. So try to make the concepts of these triangle. I think so that everything is clear right now.